साथियों नमस्कार, आप देख रहे हैं सुशील कुमार उपाध्याय यूट्यूब चैनल। लगातार पूरे देश में साक्षरता कर्मी तमाम पार्टियों से मिलने का सिलसिला जारी है। जैसा कि लाइव स्क्रीन पर देख रहे हैं, जो भी पार्टी है शिक्षा प्रेरक लगातार अपनी पीड़ा को उन तक पहुंचा रहे हैं और लगातार वे संघर्ष कर रहे हैं। लगातार मुख्यमंत्री से लेकर तमाम लोगों तक इनकी आवाज़ पहुंचाई जा रही है, लेकिन इन बेरोजगारी को सुध लेने वाला कोई नहीं है। क्या जानकारी आ रही है मध्य प्रदेश से, जहां पर मामा जी को बेरोजगार साक्षरता प्रेरकों ने सुनाई अपनी पीड़ा। मामा जी को पीड़ा सुनते सुनते महिला प्रेरक हुई भावुक। क्या जानकारी आ रही है मध्य प्रदेश भोपाल से, जहां पर लगातार शिक्षा प्रेरक संघर्ष करने के बाद आदर्श प्रांतीय संविदा प्रेरक शिक्षक संघ मध्य प्रदेश भोपाल के द्वारा लगातार इनका प्रयास जारी है। इनके द्वारा एक प्रतिनिधिमंडल भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष वी.डी. शर्मा से भाजपा कार्यालय भोपाल में प्रतिनिधिमंडल द्वारा भेंट की गई और अपनी 6 सूत्रीय मांगों के लिए ज्ञापन सौंपा गया। प्रदेश महासचिव रंजीत सिंह राठौर द्वारा बताया गया कि प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय शर्मा जी द्वारा ज्ञापन को संज्ञान में लेते हुए बोला गया कि इस पर अवश्य कार्रवाई कराऊंगा। इसके पश्चात संघ की महिला प्रदेश संगठन मंत्री सुशीला भदौरिया भावना साक्यवार सीएम को भावुक होकर अपने 24,000 प्रेरकों की पीड़ा पहुंचाई है। सीएम को बताया कि हम 31 मार्च 2018 से बेरोजगारी की मार झेलते आ रहे हैं। मामा जी, आप हमें हमारी पीड़ा का निवारण बताइए। सीएम साहब ने कहा कि आपकी मांग पत्र को पढ़कर जो भी हो सकता है निराकरण करूंगा। दूसरे प्रदेश महासचिव रंजीत सिंह राठौर द्वारा प्रदेश के मुख्यमंत्री माननीय शिवराज सिंह चौहान से गुहार लगाई कि प्रदेश के 24,000 साक्षरता संविदा प्रेरकों के पंचायत स्तर पर प्रस्तावित पुस्तकालयों में बिना कोई शर्त नियुक्ति दिया जाए, या पंचायत स्तर पर भी जो नियुक्तियां होनी है उसमें साक्षरता संविदा प्रेरकों को पहली प्राथमिकता दी जाए। और लगातार जन कल्याणकारी योजनाओं में काम करने वाले साक्षरता कर्मी आज बधा। अब देखने का विषय है क्या मुख्यमंत्री या कोई नेता इन साक्षरता कर्मियों की सुध लेते हैं, क्योंकि लगातार कई वर्षों से इनका प्रयास जारी है और अपनी आवाज़ को इनके द्वारा मुख्यमंत्री से लेकर हर जगह पहुंचाई गई है और हर जगह से इनके बारे में कहा गया है कि जो भी हो सकता है सरकार आपके बारे में कुछ न कुछ करेगी। लेकिन आखिर कितना समय तक वेट करेंगे, अब देखने का विषय है। जिस तरह से संघर्ष कर रहे हैं कि आने वाले समय में इनकी बहाली हो सकती है। जो भी जानकारी है आप तक पहुँचाएंगे। धन्यवाद।